हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पे जिसका नाम है टेक गेमर। फ्रेंड्स, आज मैं करने वाला हूँ नोकिया 6.1 की अनबॉक्सिंग। तो चलिए बिना टाइम गवाए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले कर लेते हैं बॉक्स की डिटेल्स की बात। तो यहाँ पर सामने की तरफ मिल जाता है नोकिया की ब्रांडिंग और नीचे की तरफ लिखा हुआ है नोकिया 6.1 जो एक एंड्रॉयड 1 बेस्ड फ़ोन है। और बॉक्स के बैक पर एल्यूमिनियम यूनिबॉडी क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 630 प्रोसेसर, 5.5 इंचेस की 1080p फुल एचडी डिस्प्ले, 16 MP का रियर कैमरा विथ 8 MP वाइड एंगल फ्रंट कैमरा। यहाँ पर आपको एक और फीचर मिल जाता है जहाँ पर आप रियर एंड फ्रंट कैमरा को एक साथ यूज करके अच्छी फोटोज को क्लिक कर सकते हो। तो चलिए कर लेते हैं इसकी क्विक अनबॉक्सिंग। सामने की तरफ आपको मिल जाता है नोकिया 6.1। इसको रखते हैं साइड में। सिम इजेक्टर टूल और चार्जिंग केबल, जो है USB Type-C पोर्ट, क्विक स्टार्ट गाइड और इस बॉक्स में आपको मिल जाता है एक 3.5 mm जैक वाला हेडफोन और ये रहा चार्जर जो एक फास्ट चार्जर है। सामने की तरफ मिल जाती है नोकिया की ब्रांडिंग। आपको बॉक्स में मिल जाता है चार्जिंग केबल, चार्जर, स्मार्टफोन, हेडफोन और सिम इजेक्टर टूल और क्विक स्टार्ट गाइड। नोकिया ने सिलिकॉन केसिंग नहीं दी है, आपको अलग से लेना पड़ सकता है। इसकी डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ बहुत शार्प एजेस मोबाइल में आपको देखने को मिल जाते हैं। बैक की बात करें तो नोकिया की ब्रांडिंग है, फिंगरप्रिंट सेंसर और डुअल फ्लैश लाइट के साथ 16 मेगापिक्सल का कैमरा एंड टॉप पर आपको सेकेंडरी नॉइज कैंसिलेशन माइक मिल जाता है। नोकिया ने यहाँ पे एंटीना लाइंस को उतने अच्छे से हाईलाइट नहीं किया है और टॉप पर 3.5 mm ऑडियो जैक दिया गया है। फ़ोन को करते हैं रिबूट और तब तक जान लेते हैं मोबाइल की स्पेसिफिकेशंस। स्नैपड्रैगन का 630 प्रोसेसर, 3GB रैम, 32GB इंटरनल स्टोरेज और 3000 mAh की बैटरी आपको मिल जाती है। 16 मेगापिक्सल का रियर कैमरा, 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, 5.5 इंचेस की स्क्रीन, डुअल सिम एंड एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम मिल जाता है 8.1 और फ़ोन में आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिल जाता है जहां पर आप डुअल सिम या फिर एक सिम और एक SD कार्ड यूज़ कर सकते हो। फ़ोन में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन आपको मिल जाता है। स्विच ऑन होने के बाद कुछ इस तरह से दिखता है। यहाँ पर आपको स्टॉक एंड्रॉयड देखने को मिल जाता है।
फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं टेक रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।